बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू एजी अहमद व्लॉग्स। ये ले जी, आज यूनिक में हमारा बॉनफायर है और खाना है। देखिए कितना माशाल्लाह से जी आगाज़ हो चुका है। अरशद साहब डिवाइड करने में, खाना जो है तैयार करने में मसरूफ़ हैं। ये गोलगप्पे हैं, दही बल्ले हैं और माशाल्लाह से रायता वगैरह सारा कुछ। और इधर क्या है, भटूरे। भटूरे तैयार होने लगे। भटूरे ये ले जी, भटूरे तैयार होने लगे हैं। ये लें जी, भटूरे बनने शुरू हो गए माशाल्लाह तैयार होने। और मेरे ख्याल में 3-4 मिनट में 15-20 मिनट में भटूरे रेडी हो जाएंगे। लाइव भटूरे टेस्टी और मज़ेदार। गोलगप्पे भी साथ ही रखे हुए हैं, उनका पानी भी है, चने भी हैं। गोलगप्पों का जो है गोलगप्पे थोड़े बना शायद बाहर से आना है खाना। ये जी ऑफिस में आ गया माशाल्लाह, खाना आ गया है। और सर ने, कंप्यूटर वाले सर ने आगाज़ कर दिया इनकी वजह से। अच्छा, ये भी एहसान साहब हैं, ये भी एहसान साहब हैं। और एहसान साहब इस्लामियात वाले आए नहीं हैं। उसामा साहब हमारी तरफ देख ले सर जी। अच्छा, कोई स्पीड थोड़ी सी कम कर लेना। आतर साहब को ज़्यादा जल्दी है। इन्होंने जाकर लेक्चर जो है अटेंड करने हैं, इस वजह से। सदाम साहब हमारी तरफ भी देख लें सर जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हाँ जी, ये जी वाह जी वाह। गोलगप्पों में गोलगप्पों में बोतल डालकर जो है वो खाने का। आतर साहब ने एक नया फार्मूला तैयार किया है। माशाल्लाह जी, भटूरे भी आ गए हैं। आतिफ साहब ने भटूरों का भी आगाज़ कर दिया, बिस्मिल्लाह कर दी है। साहब लोगों ज़्यादा करीब नहीं होना। हुसैन साहब वीडियो ऑन है। अच्छा, ज़्यादा करीब नहीं होना। ये क्या, ये शान साहब को मोबाइल का ब्लूटूथ तो नहीं ऑन किसी का? नहीं, ब्लूटूथ ऐसे कनेक्ट भी डाल दे। ब्लूटूथ ऐसे नहीं कनेक्ट होता उस्ताद। ज़्यादा नहीं बस थोड़ा सा दादा फोन कनेक्ट हो गया। पकड़ा ये जी मेरी प्लेट है, अभी मैं खा रहा हूँ। बाकी सब ने भटूरे शुरू कर दिए हैं।